हेलो यूट्यूब फैमिली, राधे राधे। कैसे हैं आप लोग? ये देखिए वाटरफॉल वाला ये टियारा लगा रहे हैं और ये हेयर स्टाइल इससे बनाएंगे। देखिए कैसे पिनअप के द्वारा हम लोग सेट करते हैं। और ये देखिए कितना सुंदर सा लुक आया है इसका। और इसका कल हम देखिए अच्छा सा वीडियो बनाएंगे, पूरा खोल के भी हर तरह से रहता है। और ये देखिए इस तरह से लगा रहे हैं और इसको फैलाया जाता है। बाकी और भी हम कल जब लगाएंगे तो उसका अलग सा वीडियो बनाएंगे। और सब लोग देखिए और अच्छा लगे तो कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए। ओके बाय।